हेलो दोस्तों, कैसे हो आप। अपनी कहानी के पिटारे में से एक शानदार कहानी निकालकर मैं आपके सामने आज फिर हाजिर हूँ। दोस्तों, आप सभी ने बंदर तो देखे ही होंगे। आप में से कई लोगों ने बंदर को अपने हाथ से चने भी खिलाए होंगे। आपको ये भी पता होगा कि बंदरों को फल बहुत पसंद आते हैं। बंदर तकरीबन हर फल मजे से खाते हैं। लेकिन आपको ये बात रोचक लग सकती है कि फल पसंद होने के बाद भी बंदर कुछ फलों को कभी छूते ही नहीं। ऐसा ही एक फल है सीताफल, जिसे कुछ इलाकों में शरीफा भी कहा जाता है। सीताफल के अलावा बंदर रामफल भी नहीं खाते हैं। रामफल आपको हरिद्वार ऋषिकेश में आसानी से देखने को मिल जाता है। रामफल हरिद्वार के आसपास के जंगलों में उगता है। इस फल के बारे में हम किसी और कहानी में बात करेंगे। अभी बात सीताफल की कर लेते हैं। सीताफल सिर्फ खाने में ही अच्छा नहीं लगता, बल्कि ये औषधीय गुणों से भी भरपूर है। आयुर्वेद के अनुसार सीताफल का सेवन शरीर को 1 दर्जन से भी ज्यादा बीमारियों से दूर रखता है। लेकिन आश्चर्यजनक रूप से बंदर इस फल से दूर रहते हैं। इसकी जवाब में कई बातें निकल कर आती हैं। पहली कहानी के अनुसार कहा जाता है कि एक बार माता सीता ने श्री राम को ये फल भेंट किए थे, इसलिए इसका नाम सीताफल पड़ा और तभी से बंदर इससे दूर रहने लगे। दूसरी वजह है कि इस फल में माता सीता का नाम होने की वजह से बंदर इसे नहीं खाते, क्योंकि बंदर हनुमान जी का रूप है और वो माता सीता के सम्मान में सीताफल से दूर रहते हैं। इसके अलावा बंदरों के सीताफल ना खाने की जो वजह समझ आती है वो यह है कि सीताफल में बहुत बीज होते हैं। बीजों के आसपास लगा गूदा खाना होता है, जबकि बीज फेंकने के होते हैं। इसलिए सीताफल का आनंद लेने के लिए आपके पास समय और धैर्य होना चाहिए। बंदर एक समझदार प्राणी है। बंदर को हम कभी केला देते हैं तो वो उसे हमेशा छिलका उतार कर खाते हैं, लेकिन सीताफल खाना केले खाने जितना आसान नहीं होता। बंदरों के पास धैर्य भी कम होता है, इसलिए भी बंदर सीताफल नहीं खाते हैं। एक अन्य लोक कथा के अनुसार ये माना जाता है कि रावण जब सीता का अपहरण करके ले जा रहा था, तब माता सीता बहुत दुखी हो गई थी। इस दुख में उनके आंसू निकल रहे थे और ये आंसू जहां जहां गिरे वहां सीताफल के पेड़ उग गए, इसलिए भी इसे सीताफल कहा जाने लगा। हालांकि कुछ विद्वान लोगों का यह मानना है कि सीताफल शब्द की उत्पत्ति संस्कृत शब्द शीतफलम से हुई है। शीत का अर्थ होता है ठंडा। इस फल की तासीर ठंडी होती है। लगातार इस फल को खाने से सर्दी जुकाम हो सकता है, इसलिए इस शीतफल का नाम सीताफल पड़ गया। तो दोस्तों, अब आप कभी सीताफल खाएंगे या फिर बंदरों को देखेंगे तो आपको यह पता होगा कि बंदरों और सीताफल के बीच आखिर क्या रिश्ता है। आपको ये कहानी कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। ऐसी ही किसी रोचक कहानी के साथ मैं फिर आपके सामने आऊंगी। तब तक के लिए इस कहानी को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा।